एक वसीओ अरीज और सरसब्ज जंगल में एक नन्हा सा हाथी रहता था। उसका नाम मोटू था। मोटू बहुत प्यारा, मासूम और नेक दिल था, मगर उसकी एक बड़ी कमज़ोरी थी। वो बहुत जल्दी गुस्सा कर लेता था। अगर कोई बात उसकी मर्ज़ी के खिलाफ हो जाती तो वो ज़ोर ज़ोर से पाँव मारने लगता और सूंड हिलाकर नाराज़ी जाहिर करता। मोटू की माँ हमेशा उसे समझाती, बेटा, ताकत सिर्फ जिस्म में नहीं होती, असल ताकत सब्र में होती है। मगर मोटू इस बात को नज़रअंदाज कर देता। जंगल में सब जानवर मोटू से प्यार करते थे, मगर उसके गुस्से से कभी कभी दूर भी रहते थे। बंदर उससे मजाक करते, हिरण डरते और खरगोश हमेशा मोहतात रहता। एक दिन जंगल में सख्त गर्मी पड़ी। दरिया का पानी कम होने लगा। जानवरों को पीने के पानी की फिक्र हो गई। जंगल के बुजुर्ग शेर ने ऐलान किया, सब जानवर मिलकर दरिया तक एक नया रास्ता बनाएंगे ताकि पानी आसानी से मिल सके। सब जानवर काम में लग गए। कोई मिट्टी हटा रहा था, कोई झाड़ियां काट रहा था। मोटू भी शामिल हो गया, मगर काम आहिस्ता आहिस्ता हो रहा था। मोटू को गुस्सा आने लगा। ये सब इतना सुस्त क्यों काम कर रहे हैं? उसने जोर से कहा और एक दरख्त को धक्का दे दिया। दरख्त गिर गया और रास्ता बंद हो गया। सब जानवर परेशान हो गए। शेर ने संजीदगी से मोटू को देखा और कहा, मोटू, ताकत के साथ अक्ल और सब्र भी ज़रूरी है। मोटू को शर्मिंदगी महसूस हुई, मगर उसने कुछ न कहा। इसी रात मोटू अकेला जंगल में चल रहा था। अचानक उसने एक नन्हे परिंदे को देखा जो एक कांटे में फंसा हुआ था। मोटू ने फौरन उसे निकालने की कोशिश की, मगर जल्दबाजी में कांटा और अंदर चला गया। परिंदा दर्द से चीखने लगा। मोटू रुक गया। उसे माँ की बात याद आ गई। उसने गहरा सांस लिया, सब्र से काम लिया, आहिस्ता आहिस्ता कांटा निकाला और परिंदे को आज़ाद कर दिया। परिंदा खुशी से चहक उठा। तुम बहुत ताकतवर हो, मगर आज तुमने सब्र की ताकत दिखाई है, परिंदे ने कहा। अगले दिन मोटू ने सब जानवरों से माफ़ी मांगी और वादा किया कि अब वो गुस्से के बजाय सब्र से काम लेगा। फिर उसने सबको मुनज़्ज़िम किया। किसी को रास्ता साफ करने को कहा, किसी को पानी लाने को, और खुद आहिस्ता आहिस्ता बड़े पत्थर हटाने लगा। चंद दिनों की मेहनत के बाद दरिया तक नया रास्ता बन गया। साफ पानी जंगल तक आ गया। सब जानवर खुशी से झूम उठे। शेर ने ऐलान किया, आज मोटू ने साबित कर दिया कि असल ताकत सब्र और समझदारी में है। मोटू मुस्कुराया। अब वो सिर्फ एक ताकतवर हाथी नहीं, बल्कि एक समझदार दोस्त बन चुका था।